अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अगर आप इंडिया और न्यूजीलैंड का मैच अपने मोबाइल फ़ोन पर लाइव देखना चाहते हैं तो आपने सही वीडियो पर क्लिक किया है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको तरीका बताता चलो। पहले वीडियो को लाइक कर दो और उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब कर दो, फिर बेल आइकन के बटन को भी दबा दो। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो इस मैच को आप लाइव नहीं देख पाओगे। इस वीडियो के टाइटल पर क्लिक करो, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, उसके अंदर आपको एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करो। वो दराज ऐप की लिंक है, आप फिर लाइव मैच देख सकते हो अपने मोबाइल फ़ोन पर। एंजॉय करो फिर उसको।